दोस्तों क्या हुआ, खोलते हुए तेल में बहुत सारे स्नैक्स डाल दें। तो आइए देखते हैं, वीडियो में आने वाला है आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा मज़ा। इस एक्सपेरिमेंट को हमारे दिलराज भैया ने किया है, तो इस वीडियो का सारा क्रेडिट भी उन्हीं को जाता है। तो चलिए दोस्तों डालते हैं और देखते हैं कितने ज़्यादा बनेंगे ये। चैनल को सब्सक्राइब करो पहले, हाँ जल्दी करो। मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी भी दबा देना, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। दोस्तों अब वो टाइम आ चुका है जिसका आप सभी लोगों को बेसब्री से इंतजार था। तो दोस्तों जैसे ही स्नैक्स को इस तेल के अंदर डाला, आप देख ही सकते हो ये कितने ज़्यादा बन गए फूल कर। आप लोगों को एक्सपेरिमेंट में मज़ा आया हो तो लाइक कर देना।